किया व्रत की कथा, द्रौपदी ने था व्रत ये रखा। व्रत ये करती जो माताएं, लाल पे उनके आचनाए। पुत्र मरे ना माँ के सामने, नारियां ऐसी युक्ति मांगने, आपस में करके विचार पहुंची गौतम ऋषि के द्वार। गौतम ऋषि को किया प्रणाम, उनको बताया अपना काम। हे मुनिवर इस मृत्यु लोक में, पड़े न कोई पुत्र शोक में। आपसे विनती करे हम नारी, जुग जुग जिए संतान हमारी। कोई पूजा आप बताएं, हे मुनिवर हमें मार्ग दिखाएं। विनती सुन गौतम ऋषि बोले, अपनी दोनों अखियां खोले। सुनो कथा हो एक सुनाता, महाभारत खत्म हुआ था। द्रौपदी के पुत्र दिए थे काट, उतार दिया उन्हें मौत के घाट। जिसने किया था ये अपराध, अश्वत्थामा था उसका नाम। पुत्रों के शव देख द्रौपदी रोई, ऐसे दुख में पड़े ना कोई। पहुंची व्याकुल होके द्रौपदी, महाराज धौम्य के पास द्रौपदी। शीश झुकाकर बड़े सौम्य से द्रौपदी बोली, महाराज धौम्य से दीर्घायु कैसे होगी संतान, आप बताओ इसका निदान। कहने लगे धौम्य सुनो द्रौपदी, कहूँ सतयुग की बात द्रौपदी। राजा था जीमुत वाहन एक, सत्यवादी और दिल का नेक। एक बार की है ये बात, पहुँचा जीमुत वाहन ससुराल। बैठा था रानी के साथ, कभी रोने की सुनी आवाज। रो रही है चीख के कौन आधी रात। राजा ने अपनी रानी से पूछी ये बात, हाय हाय करके एक बुढ़िया रो रही थी वो जोर जोर से। कांप कलेजा जीमुत वाहन का, बुढ़िया के करुण शोर से। पहुंचा वहाँ पे जीमुत वाहन, पूछने लगा रोने का कारण। बताओ माई मुझको बताओ, तुम अपना मुझे सुनाओ। रोते रोते बुढ़िया भोली, जीमुत वाहन से वो बोली। आंसू खून के गरुड़ रुलाता, मेरे बच्चे वो खा जाता। बुढ़िया के वो आंसू पोंछ के बोला, जीमुत वाहन सोच के खाएगा नहीं गरुड़ बच्चे तुम्हारे। जीवित रहेंगे तेरे आंखों के तारे। जीमुत वाहन भय त्याग कर खड़ा हो गया उसी जगह पर, जहाँ पे गरुड़ रोज खाता। बुढ़िया के बच्चों को खाता। आया गरुड़ खाने लगा मांस, जीमुत वाहन की नसिस की सांस। खत्म हुआ बाएं अंग का गोश, दाया अंग दिया परोस। देख के साहस डरा गरुड़, बोला मुझको न समझो मूड। सही बताओ कौन हो आप, वीर पुरुष की देव हो आप। गरुड़ से जीमुत राजा बोला, भला मानुस हूँ सीधा भोला। छोड़िए आप बेकार की बातें, सामने भोजन क्यों नहीं खाते। करने लगा गरुड़ निवेदन, भूल हुई खाया मैंने तन। दीजिए परिचय अपना आप, पक्षीराज को कीजिए माफ। सुनो गरुड़ जी मेरी बात, रानी से ब्याह मेरी मात। नाम है मेरा जीमुत वाहन, पिता है राजा शालीवाहन। राजा ने गरुड़ को दिया अपना परिचय। राजवंश का बालक हूँ मैं, हूँ एक क्षत्रिय। सूर्यवंश में जन्मा हूँ मैं, जग कल्याण ही करता हूँ मैं। यही तो है मेरी पहचान, मुझको मत समझो भगवान। बोला गरुड़ है पुरुष महान। मुझसे
मांगो कोई वरदान, चाहे तो 2-4 देश मांग लो, या कोई शक्ति विशेष मांग लो। देना है तो ये वर दे दो, जिसको खाया है जीवित कर दो, आपसे बस है यही प्रार्थना। और मुझे कुछ नहीं मांगना। अमृत लेके गरुड़ जी आए, हड्डी मांस पे दिए बरसाए, उन सब ने फिर जीवन पाया। जिनको था गरुड़ ने खाया, जख्म जिमुत वाहन के भर गए, दे के गरुड़ और एक वर गए। आज है अष्टमी अश्विन मास की, इस तिथि खास की। ज्योतिया हुआ इस अष्टमी का नाम, आएगी माताओं के काम, कुशा से रूप तुम्हारा बनाकर, पूजेगी तुमको जो श्रद्धा सजाकर। उसके पुत्र होंगे दीर्घायु, लंबी होगी उनकी आयु, देख गरुड़ जी ये वरदान। वैकुंठ धाम को भरी उड़ान। धौम्य जी बोले सुनो द्रौपदी, जुतिया का व्रत करो द्रौपदी। धौम्य जी बोले कथा सुनाकर, की सारी विधि बताकर। धौम्य का कहना मान द्रौपदी, अपनी सखियों के संग में द्रौपदी, जुतिया का व्रत किया संपन्न। द्रौपदी हुई बड़ी प्रसन्न। व्रत के फल को सुन चिल्हनी ने, कहा सियारन से चिल्हनी ने, चिल्हनी सियारन ने व्रत रखा। चिल्हनी आई सुन के कथा, करके कथा याद पूरी, चिल्हनी ने मन में, सियारन को सुनाने को उड़ चली वो वन में। एक पीपल के डाल पे बैठी, छाँव में जिसके सियारन लेटी, कथा चिल्हनी कहने लगी जब, भूख लगी सियारन को तब। होके भूख से वो परेशान, पहुंच गई वो तो शमशान, खाया शव जो गए थे जल। व्रत किया चिल्हनी ने निर्जल। बीत गए दिन और पहर, गई चिल्हनी सियारन मर, भोगने के लिए अपने कर्म। दोनों का हुआ दूसरा जन्म। था एक सेठ धनी मनी, उसी के घर में दोनों जन्मी, बीता बचपन एक ही आंगन। चिल्हनी से बड़ी सियारन। विवाह हुआ दोनों बहनों का, खेल हुआ अब शुरू कर मौका, पत्नी बनी काशीराज की सियारन। छूट गया बाबुल का आंगन। मांगते राजन जिससे सलाह, उससे हुआ चिल्ही का विवाह, सियारन अब तो बन गई रानी। सुनो सुनाऊं जो मैं कहानी। रानी थी देती जिसको जन्म, उसकी आयु होती थी कम, चिल्ली की बड़ी बहन सियारन। जानना चाहती थी इसका कारण। जीवित चिल्ही के बच्चे सब, जलती रानी देखे जब, बोली राजन गर्दन कटवाओ, उनको मौत की नींद सुलाओ। राजा ने गर्दन कटवा दी, और वो सिर चिल्ली को भिजा दी, कटे सिर हो गए आभूषण। चिल्हनी के बच्चे खड़े थे आंगन। ये देख रानी के बरस नयन, चिल्ली से बोली बताओ बहन, क्यों मेरे बच्चे हैं मर जाते। करूं पर जी नहीं पाते। सुन लो बहन तुम इसका कारण, मैं चिल्ली थी तुम सियारन, हम दोनों ने व्रत किया था। रहेंगे निर्जल प्रण लिया था। खाया था मांस व्रत तूने तोड़ा, व्रत को तूने अधूरा छोड़ा, सजा है ये उसी गलती की। पिछले जन्म जो तुमने की थी। राजा के संग मिलकर तुम करोगे पावन व्रत जो तुम, दीर्घायु होगे तेरे लाल। कुछ नहीं उनका बिगाड़ेगा काल। जीवित और खुश रहती है उनसे जन्मी संतान, जो भी करती है